चल तू ज़्यादा एडवांस वो एयरपोर्टो बगले में, एयरपोर्टो बगले में। You also come. You don't come. है देखिए वो शेर उस पर है बाग वीजा लगा एक उजला है एक ये यहाँ 3 हुआ। इसको घूर रहा है वो, देखिए 1 2 एक इधर था। ये मतलब ये वाला वो वाला दोनों सेम है। एक ये ये कार कौन सी रहा जी? कौन ये बैठा है क्या करेगा? ऐसे बैठा है। बहुत गड्ढा जी। आप यहाँ जाइए, इसके बाद देखिए।